नमस्कार जी, मैं हूं आपका डॉक्टर समीर। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जब मौसम बदलता है तो खांसी जुकाम की प्रॉब्लम आम प्रॉब्लम है। तो इसके लिए आपको एलोपैथी ड्रग्स मेडिसिन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब आपको खांसी जुकाम हो तो आप क्या करो, 2 गिलास पानी लो, उसमें 2 चम्मच सौंफ के डाल लो, मीठी सौंफ के। और आपने उसमें 5 से 6 पीस छोटी इलायची के डालने हैं और 30 से 35 पत्ते तुलसी के डालने हैं, तुलसी के पत्ते। तो आपने क्या करना है कि उसको बॉयल करना है। बॉयल करके जब 1 गिलास रह जाए तो आपने उसको छान लेना है। उसमें थोड़ा सा गुड़ या थोड़ी सी चीनी डाल के तो आपने उसमें थोड़ा सा देसी घी डालना है, चम्मच का चौथा हिस्सा, आधे चम्मच से भी कम। इसको बना के रख लो, सुबह शाम दिन में 2 बारी लो, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। नमस्कार जी।